हेलो फ्रेंड, मैं मंचित, आप लोग को मंचित टेक्निकल में स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे कि मोबाइल में जो गाना बजाते हैं, गाना सुनते हैं, उसका जो साउंड बजता है वो कम सुनाई देता है मोबाइल पुराने होने के बाद। तो उसको कैसे ठीक करें, आइए हम मोबाइल के स्क्रीन पर वहाँ पर स्टेप बाय स्टेप करके दिखाएंगे। तो सिंपली फ्रेंड, हम आ चुके हैं मोबाइल के स्क्रीन पर और यहाँ पर हम देखते हैं कि वीडियो में या किसी गाना को बजाते हैं तो वहाँ पर साउंड कैसे ठीक होता है और कैसे बढ़ता है। तो सबसे पहले हम स्क्रीन पर YouTube को हम खोल लेंगे। YouTube को ओपन करने के बाद यहाँ पर हम सर्च करेंगे साउंड, स्पीकर साउंड, और यहाँ पर हम किसी भी गाना को हम बजाएंगे। जैसे हम इस गाने को बजाए तो देखते हैं इसका आवाज़ कैसे निकलता है, साउंड कैसे निकलता है। तो देखिए फ्रेंड, इस मोबाइल में इस गाने का साउंड इस तरह से निकलता है। तो इसको हम कैसे ठीक करेंगे, तो इसको हम कर देंगे ऑफ। ऑफ करने के बाद हम दूसरा सेटिंग में आएंगे, आ जाएंगे हम सेटिंग पर। सेटिंग को हम ओपन करेंगे। इसको ओपन करने के बाद हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। अब यहाँ देख लेंगे एडिशनल सेटिंग, इस पर हम क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करने के बाद नया पेज खुल गया। अब इस पेज में हम देखेंगे कि एसेबिलिटी को हम ओपन करेंगे। अब यहाँ पर हम नीचे आ जाएंगे। सबसे पहले है विजन, इसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आ जाएगा हेयरिंग। हेयरिंग में देख लेंगे मोनो ऑडियो। मोनो ऑडियो को नीचे है यहाँ पर ऑडियो बैलेंस। यहाँ पर अगर लेफ्ट में है तो आवाज़ बिल्कुल धीमा होगा और ख़राब होगा। डिफ़ॉल्ट में आएंगे तो वहाँ भी ख़राब होगा। इसको हम कर देंगे राइट पर। राइट पर करने के बाद इसका आवाज़ सही से क्लियर और सही बोल्ड आवाज़ में गाना में आवाज़ आएगा। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। अगर आप लोग चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तब तक के लिए चलते हैं नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।